बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आप स्मोकिंग करना पसंद करते हैं या आप सिगरेट पीने के आदी हो गए हैं और अब आपको खांसी भी तंग करने लगी है? तो आपको दोस्तीन साशे भी पीना चाहिए। दोस्तीन साशे की कंपोजिशन में शामिल है इरडोस्टीन। इरडोस्टीन एक बेहतरीन एंटी एडहेसिव है, मतलब किसी जरासीम या सिगरेट में धुएं के जो पार्टिकल्स यानी कि जर्रात को सांस की नाली से चिपकने नहीं देता। इरडोस्टीन एक बेहतरीन एंटीबैक्टीरियल मतलब कि बेहतरीन जरासीम कुश है। इरडोस्टीन एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट भी है। जैसा कि सिगरेट वगैरह के धुएं से या एयर पोल्यूशन यानी कि फजाई आलूदगी की वजह से हवा में जो गैस के फ्री रेडिकल्स होते हैं, जब वो हमारे लंग्स में और सांस की नालियों में जब जाते हैं तो उनकी स्ट्रक्चर यानी कि साख्त को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। तो वहां पर इरडोस्टीन एज ए एंटीऑक्सीडेंट काम करता है और हमारे लंग्स और सांस की नालियों की हिफाजत कर रहा होता है। दोस्तीन साशे की स्मोकर्स में राइट डोज क्या होगी? दोस्तीन साशे के यूज से कौन से साइड इफेक्ट आ सकते हैं, ये सब कुछ आज की वीडियो में शामिल है। मैं हूं आपका फार्मासिस्ट डॉक्टर एएच मंडल एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। जी तो दोस्तों, दोस्तीन साशे की स्मोकर्स में राइट डोज होगी एक साशे सुबह, एक साशे दोपहर और एक साशे शाम में हाफ ग्लास पानी में हल करके पिएंगे। दोस्तीन साशे के यूज से जो साइड इफेक्ट आ सकते हैं वो ये हैं: एब्डोमिनल पेन, नोजिया, वोमिटिंग। जी तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी है तो कमेंट कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।